पन्ना में महाविद्यालय छात्रावास में कई मांगों को लेकर छात्र संघ ने ज्ञापन सौंपा है। छात्रों का कहना है कि महाविद्यालय छात्रावास के पास 400 छात्रों का कैंपस है। यदि उस भवन में पुस्तकालय खुल जाता तो छात्रों को स्वतंत्र लाइब्रेरी मिल जाती। छात्रावास कैंपस में रिपेयरिंग और सड़क निर्माण जैसी कई मांगों को लेकर पूर्व छात्र संघ जिला अध्यक्ष संजय अहिरवार ने मध्य प्रदेश के कैबिनेट मंत्री ब्रजेंद्र प्रताप सिंह को पन्ना कार्यालय में ज्ञापन सौंपा और जल्द मांगे पूरी करने की बात की है।